जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक आपका एग्जाम के जोन पे स्वागत करता हूँ। देखिए दोस्तों, रेलवे का रिजल्ट आज आ गया है। आप जानते होंगे, थोड़ी सी कुछ अफसोस की बात ये है, कुछ लड़के जो आईटीआई वाले थे वो उनका रिजल्ट में 1-2 नंबर से कम दिखा दिया और वो फेल हो चुके हैं। ठीक है, लेकिन फ्रेंड्स सबसे बड़ी खुशखबरी 10+2 वालों के लिए, ठीक है। और सबसे बड़ी खुशखबरी दोस्तों, रेलवे इलाहाबाद जोन ने दिया है। ठीक है, इसने दोस्तों सभी विद्यार्थियों को जिसके कट ऑफ मार्क थे, अगर उनको छू लिया है नॉर्मलाइजेशन लेने के बाद भी, तो दोस्तों उनको सफल घोषित कर दिया गया है। वो सभी लड़के पास हैं और सब मैसेज सबके पास आ चुका होगा। ठीक है, और वो अपना स्कोर कार्ड भी देख चुके होंगे। ठीक है, तो फ्रेंड देखिए, आपको जानना होगा, ठीक है, 22 गुना लड़कों को लगभग इसने पास किया। ठीक है, तो ठीक है फ्रेंड, आपको दिखाते हैं ऑफिशियल नोटिस। तो दिखाने से पहले दोस्तों टू रिमेंबर आपको याद दिला दें। ठीक है, तो फ्रेंड हमारा ये चैनल है एग्जाम क्रैकर जोन। दोस्तों आपको इस पर हमेशा लेटेस्ट अपडेट हर चीज़ मिलती रहती हैं। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन पे क्लिक कर सकते हैं, और आगे आपकी मर्जी है। तो फ्रेंड आपको हर चीज़ के नए अपडेट्स मिलते रहती हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर बोर्ड, ठीक है, नोटिस आ गया है। ठीक है, और इसने इलाहाबाद ने ये रिजल्ट घोषित कर दिया है और दिखा दिया है कि 40% जिन्होंने पास कर लिया है, जो ओबीसी में 30%, एससी में 30 और एसटी में 25 नॉर्मलाइजेशन लेने के बाद। ठीक है फ्रेंड, तो अगर उनका क्लियर है 100 में से, तो फ्रेंड उनका सिलेक्शन हो चुका है। और मान लीजिए सपोज दैट आपको दिक्कत हो रही हो जानने में, ठीक है, और एग्ज़ाम डेट देखिए उसको दिखा दिया है। एग्ज़ाम डेट भी आपका 20 से लेकर 23 के बीच में है। ठीक है, अब मुझे दोस्तों लगता है कि अब हो सकता है कि जो पहले बता रहे थे ये होम टाउन देंगे, अब मुझे नहीं लगता दोस्तों ये होम टाउन उनको देने का मन होगा, क्योंकि आपको पता होगा इतने ज़्यादा लड़के हो जाएंगे और कैसे ये इंतज़ाम कर पाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं अगला जो है कि हमें कैसे पता लगा कि 22 गुना लगभग लड़कों को लिया जा रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आपको बता दें कि 843 पेज हैं और एक पन्ने में लगभग एक साइड में 43 हैं। ठीक, और 1 2 3 4 5 कालम है, तो गुणा कर लीजिए। एक मोटा मोटा दोस्तों ले लीजिए तो 170 तो बन ही रहे कम से कम। और लेकिन अगर मान लीजिए आपको गिनने का शौक नहीं है, गिनती ज़्यादा नहीं आती, तो कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, उसके लिए भी दिक्कत नहीं है। लिखा है एंड ऑफ लिस्ट टोटल नंबर ऑफ द कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड 1,97,784। तो फ्रेंड आप गिन सकते हैं, देखा जाए तो 15 गुना जो होता है सीट, वो लगभग 82,000 समथिंग आता है इलाहाबाद जोन में। लेकिन उन्होंने 2 गुना से ज़्यादा, तो लगभग अप्रॉक्स दोस्तों मान के चलिए 22 गुना लोगों को उसने बुलाया है। तो फ्रेंड ये अब क्या करना चाहते हैं समझ नहीं पा रहे हैं दोस्तों, क्योंकि अगर ऐसा ही करना तो क्या फ़ायदा एग्ज़ाम कराने का। मुझे लगता है कुछ लड़कों को बुरा भी लग रहा होगा क्योंकि उनका सिलेक्शन हो गया होगा। लेकिन फ्रेंड ये कोई अच्छा नियम नहीं होता जो आप सोच रहे हैं। ठीक है, तो एग्ज़ाम पहले किस बेस पे हुआ था, इससे बढ़िया डायरेक्ट एक ही करा दिए होते, मेंस करा दिए होते। लेकिन फ्रेंड तब भी उन लड़कों को मोटिवेशन मिलेगा, पहला बार एग्ज़ाम निकला है तो वो मन लगा के तैयारी कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों पहली बार कम नंबर पाए तो कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन दूसरी बार इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों पहली बार का नंबर जुड़ेगा नहीं, आपको बता दूं। तो आप मेहनत करके नंबर ला सकते हैं अच्छे, और एग्ज़ाम अपने सही समय पर होगा दोस्तों, अभी तक जहाँ तक सुनने में आ रहा है। तो आपका दोस्तों ऑल द बेस्ट, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। और फ्रेंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन पर क्लिक भी कर सकते हैं। ठीक है, तो तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।